अमस्कार समाचार इंडिया बापका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ दीपक कुमार बात उत्तर प्रदेश के बरेली की करते हैं जहां हिंदू युवा बहानी के दो नेताओं और सिफ सेना नेता को सामोहिक दुसकर्म के मामले में 20 साल की कठोर कारवास की सजा सुनाई गई सिफ सेना नेता पंकच पाठक और हिंदू युवा बाहनी जितेंद्र सर्मा और अभिनास को स्पेशल जज स्री क्रश्न चंद्र सिंग ने सजा सुनाई है तस्बीरों में दिख रहे हैं यही वो सिफसेना नेता पंकच पाठक और हिंदू युबा वाहनी के नेता जितेंद्र सर्मा है जो अब सलाखों के पीछे हैं पंकच पाठक जितेंद्र सर्मा और अबिनास पर आरोप है कि नोंने सुभास नगर थाना च्छेत्र के गणिस नगर में घर में घुसकर 2017 में गैंगरेप किया इसके अलावा इन तीनों पर थाने में घुसकर पुलिस करियों से मार पीट और गाली कलोज का आरोप है इसके अलावा इन तीनों नेताओ पर छेड़ छाड रंगदारी गुंड़ा एक्ट और गैंगेश्टर सहीत करीब एक दरजन मामले दरज हैं सुनीत कुमार पाठक का कहना है कि इस मामले में गबाहों के बयान और सबूतों के आधार पर स्पेशल जज स्रीक्रश्न चंद्र सिंग ने 20 साल के कठोर कारावास और 87,000 रुपए का अर्थ डंड भी लगाया है अब युक्त गणों को 20 बर्स के सत्रम कारावास से दंडित किया गया है और इन पर आर्थ दंड भी अधिरोपित किया गया है ये घटना दिनांग 26, 2017 को समय साड़े साथ बजे मुहला गणेश नगर में घटिद हुई थी मुल्यमान पंकज पाठक, जितिंदर सर्मा, अंसू वा अनिसक सेना ने बादिनी मुकदमा के घर में घुषकर उसकी पुत्र बदू के साथ जवरन गैंगरें पिया था जिसके संबंद में बादिनी ने रिबोर्ट थाना सुवास नगर में दर्श कराई थी जिसमें अभ्योग पंकज पाठक, जितिंदर सर्मा वा अंसू को 20 बर्स के सत्रम कारावास की सजा सुनाई गई है वा तीनों पर आर्थ दंड भी अधरोपित किया गया है इस मामले में बादि की तरफ से सरकारी बकील सुरेश बावु साहू का कहना है कि सिफ सेना नेता पंकज पाठक और हिंदू युबावानी के नेता जितिंदर सर्मा और अभिनास को इस्पेशल जज स्रीक्रस्न चंदर सिंग ने 20 साल के कठोर कारावास और 87,000 रुपए का अर्थ डंड भी लगाया है इसलिए इनकी क्रिमला हिस्ट्री आपरादिक इत्यास और ठाने में दरवाय के साथ मार पीट का मामला भी दर्ज था इन सम्मध्य पुरान इस्टेशिकों देखते हुए इनकी 20-20 साल की सजा और 87,000 रुपए जरुमाना जिसमें आदा पीड़ता हुदिया जाएगा इसलिए इसलिए इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहिए समाचार इंडिया के साथ खबर से लेकर असर तक झाल